सभी साथियों को नमस्कार। मैं हूं संजय खान। टेक टॉक के तीसरे एपिसोड में आप सभी का स्वागत करता हूं। और पिछली 2 वीडियो को जो आपने प्यार दिया है उसका मैं तहे दिल से आभारी हूं। अब तीसरी वीडियो को शुरू करने से पहले आज के टॉपिक पर छोटी सी क्लिप देख लेते हैं। टॉपिक आपको खुद ब खुद समझ आ जाएगा, देखिए। रास्ते पर चलती और आपके कानों से गुजरने वाली इस आवाज़ से जो आपके दिल धड़कते हैं और जो भौकाल सा मच जाता है वो निकलती है एक ही बाइक से, वो है द रॉयल एनफील्ड बुलेट। तो साथियों, कभी आपने सोचा है कि जो स्पोर्ट्स बाइक होती है या नॉर्मल बाइक्स होती है वो बुलेट की तरह आवाज़ क्यों नहीं निकाल पाती? कुछ लोग साइलेंसर्स को मॉडिफाई करवाते हैं और कुछ लोग उस आवाज़ के लिए साइलेंसर को ही ब्लेम करते हैं कि जैसा जितना बढ़िया साइलेंसर होगा हमारी साउंड उतनी ही अच्छी आती जाएगी। बट ऐसा नहीं है। इसके पीछे साइंटिफिक रीजंस है और उन रीजन को एक्सप्लेन करने के लिए आज हमने टेक टॉक का एपिसोड नंबर 3 बनाया है, जो कि है वाई बुलेट मेक डुक डुक साउंड। सबसे पहले तो मैं आप लोगों को बता दूं, जिस साउंड को आप डुक डुक कहते हैं वो डुक डुक साउंड ना होके थंप साउंड है। जी हाँ, थंप साउंड। जैसे ही आप थंप का उच्चारण करेंगे, थंप आप जैसे ही बोलेंगे, आपके मुंह के अंदर एक टॉर्क जनरेट होगा, एक फोर्स जनरेट होगा और वो फोर्स, वही फोर्स और वही चीज़ आप अपने बोलने के अंदर और अपने बुलेट को जब आप स्टार्ट करके निकलते हैं तो सुन सकते हैं। तो साथियों, चलिए इसके बारे में आगे बढ़ते हैं। तो किसी भी बाइक की आवाज़ जो डिपेंड करती है वो उसके इंजन के कंस्ट्रक्शन यानी इंजन की संरचना के ऊपर डिपेंड करती है। इंजन से निकलने वाली आवाज़ जो होती है उसके अंदर के सिलेंडर्स और पिस्टन पर डिपेंड करती है। पिस्टन और सिलेंडर के ऊपर डिपेंड करती है। तो मैं आपको बता दूं, सिलेंडर का जो डायमीटर होता है, सिलेंडर का डायमीटर यानी सिलेंडर का जो व्यास होता है वो कहलाता है बोर। जी हाँ, बोर, याद रखिएगा, टेक्निकल टर्म है बोर। और जो उसकी हाइट होती है, जो पिस्टन की हाइट होगी वो कहलाई जाएगी स्ट्रोक। ये 2 की पॉइंट्स है। अगर आपको इंजन के बारे में पढ़ना है तो ये 2 की पॉइंट्स है जो आप लोगों को याद रखने पड़ेंगे। इंजन 3 तरीके के होते हैं। सबसे पहला इंजन होता है नॉर्मल स्क्वायर इंजन, दूसरा ओवर स्क्वायर इंजन और तीसरा अंडर स्क्वायर इंजन। जी हाँ, अंडर स्क्वायर इंजन। आप कहेंगे स्क्वायर नहीं, वो तो गोल होता है, सभी बाइक्स के अंदर लगा हुआ हमने देखा है। तो ऐसा नहीं है। अंदर की संरचना, अंदर का कंस्ट्रक्शन उनका इस कैटेगरी में आपको डिफाइन करेगा। तो आइए बात कर लेते हैं स्क्वायर इंजन की, नॉर्मल स्क्वायर इंजन। नॉर्मल स्क्वायर इंजन के अंदर डायमीटर ऑफ द सिलेंडर यानी सिलेंडर का व्यास और सिलेंडर की हाइट दोनों बराबर होती है। इस वजह से जो एयर प्रेशर जनरेट होता है, एयर प्रेशर जो बनता है वो नॉर्मलाइज्ड एयर के अंदर निकल जाता है और आपको जो थंपिंग साउंड होती है बुलेट की या जो क्रैकिंग साउंड होती है सुपर बाइक्स की, वो आपको नहीं देखने को मिलती है। तो जान लेते हैं ओवर स्क्वायर इंजन के बारे में। ओवर स्क्वायर इंजन के अंदर डायमीटर ऑफ द सिलेंडर यानी सिलेंडर का डायमीटर जो होता है वो सिलेंडर की हाइट से बड़ा होगा। तो उससे क्या फर्क पड़ता है? सबसे पहला तो साउंड के ऊपर और एयर ट्रांसमिशन के ऊपर। आपका ओवर स्क्वायर इंजन जो होगा पावर और आरपीएम ज़्यादा जनरेट करेगा और टॉर्क कम। इसका नतीजा ये होगा कि आपकी जो साउंड आएगी वो क्रैकिंग साउंड की तरफ निकल जाएगी, जैसे कि आपको सुपर बाइक्स में सुनने को मिलती है। ये तो हो गया ओवर स्क्वायर इंजन। अब ओवर स्क्वायर इंजन के अलावा अपने पास तीसरा टाइप है जो सबसे इंपॉर्टेंट है, वो है अंडर स्क्वायर इंजन। अंडर स्क्वायर इंजन जस्ट उल्टा है ओवर स्क्वायर इंजन से। कैसे, ये बता देता हूं। जो अंडर स्क्वायर इंजन है वो यूज आता है बुलेट के अंदर, बुलेट या कोई भी दूसरी जो आपके फैट बॉय बाइक्स होती है उनके लिए यूज आता है। और इसके अंदर आपको टॉर्क ज़्यादा मिलता है, आरपीएम और पावर कम मिलती है। इसी वजह से जो प्रेशर जनरेट होता है यानी कि स्ट्रोक जब लंबा हो जाता है, क्योंकि डायमीटर जो होता है वो कम हो जाता है और हाइट ज़्यादा हो जाती है, तो जो एयर ट्रांसमिशन होता है वो फोर्सफुली बाहर आता है और उसी की वजह से आपको एक साउंड सुनाई देती है थंप की। वो जो थंप की साउंड बार बार इंजन के रोटेट करने से, उनके पिस्टन के रोटेट करने से निकलती है, उसी को थंपिंग साउंड कहा जाता है और देसी भाषा में डुक डुक साउंड। तो दोस्तों, यही था कि बुलेट के अंदर डुक डुक की साउंड यानी कि थंपिंग की साउंड क्यों निकलती है। तो आप कभी भी अब अपनी बुलेट स्टार्ट करें या आपके पास से भौकाल मचाती हुई कोई भी बुलेट निकले तो उसके साउंड को जरूर नोटिस कीजिएगा, उसके अंदर आपको थंप का साउंड जरूर दिखाई देगा।
मैं आशा करता हूँ आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, तो इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। और एक इंपॉर्टेंट नोटिस, ये वीडियो स्पॉन्सर किया है द रैक बीकानेर ने। आपको अगर कोई भी क्लोथिंग ब्रांड्स के 50 to 70% ऑफ के ऊपर कपड़े चाहिए तो प्लीज़ इनकी वेबसाइट को या इनके इंस्टाग्राम पेज को विजिट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। और अगर आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव, जो साइंस से नहीं, जो लाइफस्टाइल से रिलेटेड होती है, अगर वैसी ही कोई इन्फॉर्मेटिव वीडियो अगर आपको चाहिए तो नीचे लिंक है डिस्क्रिप्शन में द अननोन फैक्ट्स का, उसको फॉलो कर दीजिए। धन्यवाद। जय हिंद।